हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर पीपी सिंह। आज फिर मैं आ गया हूँ आप लोगों के सामने एक नए वीडियो को लेकर। तो आज का वीडियो हमारा ड्राई कफ के ऊपर है। आज हम लोग ड्राई कफ की बात करेंगे। हमने कफ के ऊपर एक सीरीज शुरू की है, तो सबसे पहला वीडियो हमारा ड्राई कफ के बाद के ऊपर है। उसके बाद दूसरी वीडियो लूज कफ के ऊपर आएगी। उसके बाद तीसरी वीडियो मोडालिटी के ऊपर और चौथी वीडियो टाइप्स ऑफ कफ के ऊपर आएगी। और आगे मैं कोशिश करूंगा जितनी जल्दी हो आप लोगों को वीडियो दूंगा। तो अभी तक अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, तो अब हम लोग देख रहे हैं कफ के बारे में। तो कफ में ड्राई कफ, सबसे पहले हम लोग ड्राई कफ के लिए सोचेंगे। तो ड्राई कफ में हम लोग ये देखते हैं कि पहला चीज़ है कि साउंड कैसा होता है। दूसरा चीज़ है कि स्पाज्मोडिक कफ में 3 वेराइटी है, फिर एसोसिएटेड विथ है, उसके बाद सेंसेशन ऑफ सोरनेस है, उसके बाद है विथ पेन इन। तो अगर किसी को ड्राई कफ है तो सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि साउंड किस तरह का आता है। तो पहला साउंड है बार्किंग साउंड। अगर किसी को कफ है और उसके साथ उसको बार्किंग साउंड है, मतलब बार्किंग का मतलब होता है भौंकना, तो कुत्ते के भौंकने के टाइप की अगर साउंड आ रही है तो इसको कुकुर खांसी भी बोला जाता है। तो इसके लिए हमारी दवा आयोडियम है। अब दूसरी आती है साउंड स्विंग। स्विंग मीन्स हुआ कि ये जो लकड़ी काटा जाता है ना आरी मशीन से, तो इस टाइप से एक्स से जब लकड़ी काटा जाता है तो उसका आवाज़ कैसे होता है, तो उस टाइप का आवाज़ आएगा। इस तरह से अगर आवाज़ आ रही है खांसने में तो उसके लिए हम लोग स्पोंजिया देते हैं। फिर आती है माइन्यूट गन, मीन्स अचानक खांसी होगी, बैठे हैं अचानक करके इस टाइप के, तो अचानक जो खांसी होगी ये माइन्यूट गन मीन्स छोटी सी बंदूक। तो उसकी आवाज़ कैसे होगी? हो। ये जो आवाज़ हुई खांसी की, तो इस तरह के खांसी में हम लोग कोरेलियम देंगे। उसके बाद एक आती है आवाज़ ट्रम्पेट टोन। ट्रम्पेट मीन्स तुरही का आवाज़। तो शादी ब्याह में जो हम लोग देखते हैं कि बैंड बाजा वाले बजाते हैं तुरही, तो उस तरह के से उससे मिलता जुलता अगर आवाज़ हो रहा है खांसी में तो उसके लिए हम लोग ड्रोसरा देते हैं। अब आती है स्पाज्मोडिक कफ। स्पाज्मोडिक का मतलब होता है अकड़ने वाला। तो ऐसे खांसी में अगर इरिटेशन वर्स बाय कफ मीन्स खांसने से और ज़्यादा इरिटेशन हो और बढ़ता रहे खांसी, यानी कि लगातार खांसी, एक बार खांसी शुरू हो गई तो वो कंटिन्यू है, तो उसके लिए हम लोग इग्नेशिया का इस्तेमाल करेंगे। दूसरा है इसमें सफोकेटिव स्टिफ एंड ब्लू फेस। खांसते खांसते पूरा चेहरा एकदम ब्लू पड़ जा रहा है, कंटिन्यू खांसी हो रही है और खांसते खांसते इतना खांस रही है पेशेंट कि उससे सांस भी नहीं ले पा रही है। सांस नहीं ले पाने के वजह से उसका चेहरा ब्लू पड़ता जा रहा है। तो वैसी स्थिति में हम लोग इपिकाक देंगे। तीसरा आता है एक और कंटिन्यूअस हॉकिंग ड्यूरिंग डे। दिन में जब भी पेशेंट बैठा है, बैठे अचानक जिसे कफ आता है अंदर से, तो बैठे हैं अचानक हो करके, लेकिन वहाँ कुछ आता नहीं है कफ, तो इस तरह का महसूस होगा उसको। तो इस स्थिति के लिए हम लोग कोरेलियम देंगे। इसमें भी कोरेलियम ही है। तो चलिए दोस्तों, अब हम तीसरे डिवीज़न की ओर देखेंगे, एसोसिएटेड विथ मीन्स ड्राई कफ के साथ और क्या क्या हो रहा है। तो अब हम लोग इस पर आते हैं। तो इसमें सबसे पहला है
इसमें सबसे पहला है रैकिंग ऑफ द होल बॉडी। मीन्स इसका मतलब क्या हुआ, पेशेंट कहता है ना कि खांसी की वजह से पूरा शरीर लगता है कि एकदम झोर दिया, पूरा शरीर उसका हिल जाता है खांसने में। तो ऐसी स्थिति में हम लोग कॉस्टिकम देते हैं। वैसे खांसी के लिए दवा कॉस्टिकम होती है। वॉमिटिंग ऑफ फूड, खांसते खांसते अगर किसी को वॉमिटिंग हो जाती है, लगातार खांस रहा है और खांसते किसी के साथ में वॉमिटिंग भी हो रहा है, तो इसके लिए हमारे यहाँ फेरम मेटालिकम दवा है। वायलेंट हॉकिंग, बहुत ज़्यादा खांसी है, और हॉकिंग का मीन्स हुआ है एक तरह से अचानक खांसी आता है, बैठे बैठे करके जो आता है, जिसमें ये महसूस होता है कि कफ ऊपर से आ रहा है, लेकिन चूंकि ये ड्राई कफ की हम लोग बात कर रहे हैं तो इसमें कफ बाहर नहीं निकलता है। पेशेंट को महसूस होता है कि कफ ऐसा आ रहा है कि ताकि निकले कफ और हम बाहर जाके उसको फेंकें, लेकिन वैसा नहीं आता है। तो उस स्थिति के लिए हमारे यहाँ 2 दवा है, नेट्रम कार्ब और लैक कैनाइनम। ट्रेम्बलिंग एंड मोर्निंग, ट्रेम्बलिंग मीन्स कांपना। तो पेशेंट को खांसी ऐसा है जिसमें खांसते खांसते वो एकदम सुस्त पड़ जाता है और कांपते रहता है, उसका बॉडी पूरा हिलता रहता है, और साथ में वो मॉर्निंग करेगा। मॉर्निंग मीन्स एक तरह से आवाज़ बॉडी से, शरीर से निकालेगा मुंह से, इस तरह मॉर्निंग ये होता है। इस तरह के जो आवाज़ निकालेगा खांसी के साथ में, खांसी है और साथ में एकदम वो एग्जॉस्टेड हो चुका है, कांप रहा है और साथ में ऐसा आवाज़ निकालता है, तो इस स्थिति के लिए हमारे यहाँ फास्फोरस दवा है। वैसे पेशेंट फास्फोरस से ठीक हो जाते हैं। खांसी के साथ यदि टॉन्सिल भी बढ़ा हुआ है तो इसके लिए ब्राइटा कार्ब दिया जाएगा। वैसे पेशेंट के लिए ब्राइटा कार्ब। अब एक टिपिकल कोराइजा, खांसी के साथ सर्दी भी है, बहुत ज़्यादा सर्दी है, तो वैसे केस में एस्टिक्टापॉल, खांसी के साथ में उसे अपने आप पेशाब हो जाता है, मीन्स खांसते खांसते पेशाब निकल जाता है, तो इस स्थिति में कॉस्टिकम दिया जाएगा। खांसी के साथ में यदि ठंड लग रही हो बहुत ज़्यादा, पेशेंट ठंड महसूस कर रहे हो खांसी के साथ में, तो वैसे केस में रस्टक्स दिया जाएगा। और एक लास्ट है, अगर किसी को मीजिल्स के बाद खांसी हो रही हो, पहले मीजिल्स हो गया हो, मीजिल्स ठीक हो गया हो, तो उसे खांसी हो रही हो, तो उसके लिए हमारे यहाँ एस्टिक्टापॉल और कॉफिया, ये 2 दवाएं हैं। इन 2 दवाओं से वैसे पेशेंट ठीक हो जाते हैं। अब हम आते हैं सेंसेशन पर। सेंसेशन ऑफ सोरनेस मीन्स खांसते खांसते घाव की तरह हो गया हो, वो महसूस कर रहा हो कि खांसी ऐसा है कि पेशेंट कहता है खांसते खांसते पूरा एकदम घाव की तरह दर्द कर रहा है। यही पेशेंट का लैंग्वेज होता है। अगर खांसी के पहले से बच्चा रो रहा है, रोते रोते खांसने लगे, तो ऐसी स्थिति में हम लोग अर्निका मोंट देंगे। बहुत बार पेशेंट आता है, कहते हैं कि रोते रोते इतना खांसने लगता है और खांसते खांसते फिर उल्टी कर देता है। तो ऐसी स्थिति में इसका है कि सबसे पहले रोना शुरू होगा, रोने के बाद खांसना, तो ऐसी स्थिति में हम लोग अर्निका देंगे। सोर एंड रॉनेस मीन्स खांसते खांसते गला सूख गया हो, उसे महसूस हो रहा हो कि एकदम गला सूख के कांटा जैसा हो गया है और बच्चा परेशान है खांसी से, तो ऐसी स्थिति में हम लोग कॉस्टिकम देते हैं। पेशेंट कहता है कि खांसते खांसते पूरा एकदम से गला ड्राई हो जा रहा है, एकदम वो गला रुखड़ा हो जा रहा है, तो इसके लिए वो बार बार थोड़ा थोड़ा करके पानी भी पीता है। अब तीसरी स्थिति देखते हैं। यदि पेशेंट जैसे ही लेटता है, लेटने के बाद उसको खांसी हो जाती है, मीन्स सर को नीचे नहीं रख सकता है, जैसे बेड पर लेटेगा सर बेड पर रखते ही उसको खांसी शुरू हो जा रही है,
तो ऐसी स्थिति के लिए हम लोग स्पोंजिया देते हैं। तो ऐसे पेशेंट को ज़्यादातर सोते समय खांसी होती है और उसके बाद वो उठ के बैठ जाते हैं। ऐसे कई पेशेंट को हमने देखा है जो कहते हैं कि रात में खांसते खांसते बैठना पड़ता है, बैठे बैठे रात काट रहे हैं। तो ये पेशेंट का वर्जन होता है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग स्पोंजिया देंगे। बहुत बार ये देखा जाता है कि बच्चा सब खांसते खांसते अपना गला हाथ से पकड़ लिया हो। तो यदि खांसते खांसते गला हाथ से बार बार पकड़ ले रहा है तो इसके लिए हम लोग आयोडियम देंगे। आयोडियम से वैसी खांसी ठीक हो जाएगी। अब हम लोग बात करेंगे पेन के साथ, पेनफुल कफ में, ऐसा खांसी जिसके साथ में दर्द हो। तो सबसे पहले आता है पेन थ्रू अप लेफ्ट अपर लंग, मीन्स लेफ्ट साइड लंग्स जो है उसके ऊपरी पोर्शन पर दर्द हो रहा है। मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो में जो है वो पोजीशन भी दिखाने की कोशिश करूं, लेकिन मैं अभी बस यही कर रहा हूं कि कोशिश करूंगा। तो अगर लंग्स के ऊपरी पोर्शन पर और वो भी लेफ्ट साइड में पेन हो रहा हो खांसते खांसते, तो ऐसी स्थिति के लिए ट्यूबरकुलिनम है दवा। पेन इन बैक एज इफ ब्रूइंग फ्रॉम कफ, पेशेंट ये कहता हो कि खांसते खांसते पूरा पीठ वगैरह सब दर्द कर रहा है। ये पेशेंट का वर्जन होता है कि जब से खांसी हुआ है खांसते खांसते हैं तो पूरा शरीर, पूरा पीठ बहुत ज़्यादा दर्द करने लग रहा है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग ड्रोसेरा देंगे। यदि खांसी के साथ सर में दर्द हो, पेशेंट कह रहा है कि खांसी के साथ सर में दर्द हो रहा है, खांसते हैं तो सर पूरा दर्द करने लगता है, तो इसके लिए हम लोग एकोनाइट देते हैं। यदि खांसी के साथ नाक के रूट ऑफ नोज, मीन्स आँख के दोनों आँख के बीचों बीच का पोर्शन जो है रूट ऑफ नोज, वहाँ अगर खांसते खांसते दर्द हो रहा है तो उस स्थिति में हम लोग स्टिक्टा देते हैं। खांसते खांसते यदि कोई सीने पर हाथ रखकर सीने को दबाता है हाथ से, चेस्ट सपोर्टिंग विथ हैंड, तो वैसी खांसी के लिए हम लोग ब्राइनिया और यूफ्रेसिया, ये दो दवाएं हैं। वैसी स्थिति में हम लोग ब्राइनिया और यूफ्रेसिया देते हैं। खांसने से यदि दाहिने साइड चेस्ट और कंधे तक दर्द हो रही हो तो उसके लिए हमारी दवा चेलिडोनियम है। इसके पहले हमने लेफ़्ट साइड की बात की थी तो लेफ़्ट साइड लंग्स की बात की थी, लेकिन यहाँ पर राइट चेस्ट एंड शोल्डर। अब हम लोग फिर आगे बढ़ते हैं। खांसते खांसते यदि हाथ से गला पकड़ रहा हो, गले को सपोर्ट कर रहा हो बच्चा, तो ऐसी खांसी के लिए आयोडियम देते हैं, जो कि हम लोग पहले भी आगे हम लोग बता चुके हैं। सेंसेशन ऑफ सोरनेस में ये था। खांसते खांसते यदि हिप में दर्द हो रहा हो, कमर में दर्द हो गया हो, तो वैसी स्थिति में कॉस्टिकम दवा होगी। खांसते खांसते यदि एनस में दर्द हो गया हो तो उसके लिए हमारे यहाँ लैक कैनाइनम मेडिसिन है। खांसने से यदि शरीर के अदर पार्ट्स, जो दूर वाले पार्ट हैं, डिस्टेंट पार्ट, जैसे नी, तो यदि वैसे जगह पर खांसने से पेन हो रही हो तो उसके लिए हमारी दवा कैप्सिकम है। यदि खांसने से सीने में ऐसा दर्द हो कि बच्चा डरे, खांसने के से डरे, तो इस स्थिति में हम लोग बेलाडोना देते हैं। तो बेलाडोना का भी खांसी बहुत पेनफुल होता है, वो कंटिन्यू होता है, खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता है और उसे सीने में दर्द होने लगती है। तो ऐसी स्थिति में हम लोग बेलाडोना देते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग आगे देखते हैं। अगली वीडियो जो हमारी होगी वो खांसी के दूसरे एस्पेक्ट पर होगी। अगले वीडियो में हम लोग लूज कफ की बात करेंगे। खांसी
जिसमें कि कफ निकलता हो तो उसे हम लूज कफ कहते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग इस वीडियो को बंद करते हैं। और यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए और साथ में ऑल को सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि मैं अगला जो भी वीडियो बनाऊं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। और आगे भी मैं वीडियो बनाता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं इस वीडियो को यहीं बंद कर रहा हूं। धन्यवाद दोस्तों।